किसान के खेत में यूरिया डलेगा, केचुआ मर जाएगा। केचुआ मरा तो मिट्टी में ऊपर नीचे कोई जाएगा नहीं, तो मिट्टी कठोर होती जाएगी, कड़क होती जाएगी। मिट्टी और रोटी के बारे में एक सत्य है कि इसको फेरते रहो, नहीं तो खत्म हो जाती है। रोटी को फेरना बंद करो, जल जाती है। मिट्टी को फेरना बंद करो, पत्थर जैसी हो जाती है। मिट्टी को फेरने का मतलब समझते हैं? ऊपर की मिट्टी नीचे, नीचे की मिट्टी ऊपर, ऊपर की नीचे, नीचे की ऊपर। ये केचुआ ही करता है और कोई नहीं कर सकता। केचुआ तो किसान का सबसे बड़ा दोस्त है।